नमस्कार दोस्तों। आज हम बनाने वाले हैं स्पेशल चीज। तो देखिए क्या बना रहे हैं। इसमें है क्या है मालूम है आप लोग को? मटन पाया, खस्सी का पाँव बोला जाता है। तो देखिए खस्सी का पाँव है, किस तरह खस्सी का पाँव है, हम मार्केट से लाए हैं खरीद करके। तो फर्स्ट इसको अब हम क्या करेंगे, चाकू को जो है जो शार्प कर लेंगे, रेती से चोक कर लेंगे। इसमें जो गंदगी उनकी रहता है सब खत्म हो जाएगा। इस तरह से साफ कर लेंगे और उसके बाद हम इसको पानी में धो लेंगे दोस्तों। उसके बाद धोने के बाद क्या करना है, इसको बॉल को यहाँ पर रखना है और इसमें देखिए साफ करने का तरीका, यहाँ पर जो रहता है वो बाल रहता है दोस्तों। तो बाल को क्या करना है, हमको थोड़ा ध्यान से देखना है और इस तरह देखिए